हैं, अभी निकालेंगे गैरेज से कार और चलेंगे। अभी जीजू स्टार्ट नहीं ले रहा है। थोड़ा दूर धक्का देने के बाद गाड़ी स्टार्ट हो गया है। अभी हम लोग जा रहे हैं बर्मा माइंस गेट। गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। आप लोग बने रहिए। अभी हम जाएंगे जीजू के साथ घूमने। कहाँ जाने का तैयारी हो रहा है? सुबह सुबह जाएंगे थोड़ा बर्मा माइंस। जीजू बुलाया है कि जीजू अकेले नहीं जाएंगे, बोल रहे तो थोड़ा तबीयत खराब है, हमको बोला साथ में चलो, तो जीजू का कार में जाएंगे बर्मा माइंस। ज्यादा लेट नहीं करने का है, जल्दी आना। लेट नहीं करेंगे। अभी मेरा बाइक में जाते जाते तेल डालना होगा, रिजर्व में लग गया है। आज ऐसे ही भाजपा वाला लोग रोड बंद किया हुआ है। क्यों? कल का जो लाठीचार्ज हुआ उसका चलते बंद करने से क्या लाठीचार्ज हुआ है? हम लोग जब से चोरी बंद रहेगा। आप बताइए भाजपा वालों का क्या हाल है? मोदी जी ऐसा काहे कर रहे हैं? जाना है थोड़ा इधर जरूरी काम से। हम लोग जमशेदपुर में थोड़ी कुछ लाठीचार्ज हुआ है ना, जमशेदपुर में प्रोटेस्ट कर रहा है। तो यहाँ प्रोटेस्ट होता है, हम भी जाते प्रोटेस्ट करने। चलिए जल्दी आइएगा, देख के जाइए। ठीक है। अभी पेट्रोल पंप पहुंच गए हैं। अभी यहाँ पे डलवाएंगे पेट्रोल, क्योंकि मेरा गाड़ी अभी रिजर्व लग गया थोड़ा देर पहले, तो अभी पेट्रोल डाल लेंगे और 3 लीटर पेट्रोल डालेंगे। 3 लीटर में लगवा के वो 1 सप्ताह 10 दिन चल जाएगा मेरा। यहाँ पे XP 95 है, तो ये डलवाएंगे अभी 3 लीटर। गाड़ियाँ पार्क कर दिए हैं। अभी निकालेंगे गैरेज से कार और चलेंगे। अभी जीजू मेरा गाड़ी यहाँ पे पार्क कर देंगे और इसमें चलेंगे। अभी गाड़ी स्टार्ट नहीं ले रहा है। थोड़ा दूर धक्का देने के बाद गाड़ी स्टार्ट हो गया है। अभी हम लोग जा रहे हैं बर्मा माइंस गेट। कहाँ जाएंगे बर्मा माइंस में? टाटा स्टील गेट। टाटा स्टील गेट। अभी हम लोग फोन में सर्च कर रहे हैं किधर है, और अभी हम लोग निकलेंगे वहाँ। आगे बने रहिए, क्या करते हैं दिखाते हैं जा करके। जब तक फोन में सर्च हो रहा है मैपिंग, उतना देर चॉकलेट खा लेता है। आटे आटे रास्ता में लिए थे, जीजू खरीद दिए चॉकलेट। हर इधर Head northeast on New Kalimati Road. हर गाने का गाइस, अभी जा रहे हैं जीजू बात करने। गार्ड से कुछ बात करने जा रहे हैं, यही वाला गेट है कि नहीं है। जीजू कुछ अपना शायद ट्रेनिंग चलेगा कल से, तो उसी के कुछ रिगार्डिंग आए हैं आज। तो गाइस, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था, गाड़ी को हम धक्का मारे, जीजू बैठे थे, फिर जाके स्टार्ट हुआ। थोड़ा दूर धक्का मारा, पूरा गर्मी से भीग गए थे। उस टाइम से वीडियो कैसे बनाएंगे, पॉकेट फोन में था। और गाइस देखते हैं अभी कहाँ जाएंगे, ये वाला गेट के अंदर जाएंगे या फिर दूसरा कहीं जाना है, जो भी कंफर्म करने गए। जो बात करने गार्ड से देख रहे हैं, गार्ड कहाँ आ गए हैं, तो चलते हैं। हेलो गाइस, जो काम के लिए आए थे वो काम हो चुका है। अभी हम लोग जा रहे हैं घूमते हुए घर। और देख पा रहे पूरा जाम लगा हुआ है, घर जाते जाते पूरा जाम में फंस चुके हैं। इतना दूर से पूरा जाम लगा हुआ है, पता नहीं कितना दूर तक जाम है। बस एक ही साइड जाम है, इस साइड जाम नहीं है।